और अपनी अपनी शक्तियों का प्रदर्शन करने के लिए ये तीनों शासक आपस में भिड़ जाते हैं। ये युद्ध इतना घमासान था और इतना अधिक लंबे समय तक चला कन्नौज की राजधानी को पाने के लिए। इस युद्ध में तीनों शासक अपनी अपनी शक्तियों का प्रदर्शन कर रहे। तीनों में से कोई भी शासक हथियार डालने को तैयार नहीं था। यही कारण है कि ये युद्ध लगभग 200 वर्षों तक चलता रहा कन्नौज की राजधानी को पाने के लिए, क्योंकि प्रत्येक शासक चाहता था कि उत्तर भारत में उसकी शक्तियों का प्रदर्शन हो।